हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम बनाने जा रहे हैं स्वीट कॉर्न और शिमला मिर्च की सब्जी। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें एंड कमेंट करना ना भूलें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। स्वीट कॉर्न और शिमला मिर्च सब्जी बनाने के लिए हमें चाहिए 2 बारीक कटे हुए टमाटर, 10 से 12 काजू, 3 बड़े प्याज बारीक कटे हुए, 10 से 12 लहसुन, 6 चम्मच ऑयल, 1 गिलास पानी, 1 कप स्वीट कॉर्न, 1 शिमला मिर्च, धनिया पत्ता, गरम मसाला आधी छोटी चम्मच, जीरा पाउडर 1 छोटी चम्मच, धनिया पाउडर 1 छोटी चम्मच, हल्दी पाउडर 1 छोटी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर 1 छोटी चम्मच, नमक स्वाद के अनुसार। इसमें हम 1 छोटी चम्मच नमक डाल देंगे ताकि प्याज और टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाए और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम ही रखेंगे और इसे 4 से 5 मिनट तक भून लेंगे। प्याज टमाटर हमारा सॉफ्ट हो चुका है तो हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे, इसे ठंडा होने देंगे। अब हम इसे एक जार में निकाल लेंगे और इसके एक स्मूथ पेस्ट बनाएंगे। इसमें हम पानी ऐड नहीं करेंगे। हम वापस से वही पैन गरम करेंगे। आप चाहते हैं दूसरा पैन ले सकते हैं। अब हम इसमें 2 चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल को गर्म होने देंगे हम। अब हम इसमें स्वीट कॉर्न डालेंगे। शिमला मिर्च डालेंगे और इसे 3 से 4 मिनट तक भून लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे हम। इसे हम बीच बीच में चलाते रहेंगे। स्वीट कॉर्न और शिमला मिर्च हमारा फ्राई हो चुका है तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। वापस से हम पैन गरम करेंगे। वापस से हम पैन चढ़ाएंगे, उसमें 2 चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। उसमें 2 तेज पत्ता डालेंगे
अब हम इसमें जीरा डालेंगे। जीरा को कुछ सेकंड तक पका लेंगे। अब हम इसमें 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। 1 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और इसे कुछ सेकंड के लिए पका लेंगे। गैस का फ्लेम हम यहाँ लो रखेंगे। अब हम इसमें प्याज और टमाटर का पेस्ट डालेंगे और इसे लो मीडियम फ्लेम पे 5 मिनट तक के लिए भून लेंगे। इसे हम लगातार चलाते हुए भूनेंगे। अब हम इसमें जीरा पाउडर डालेंगे 1 चम्मच, धनिया पाउडर डालेंगे 1 चम्मच, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम में मीडियम रखेंगे। और इसे लगातार हम चलाते हुए भून लेंगे। इसमें हम ज़रा सा पानी डालेंगे और इसे भून लेंगे। इसे हम ढक के 10-12 मिनट तक पकाएंगे। इसे बीच बीच में हम चलाते रहेंगे।
अब हम इसमें गरम मसाला डालेंगे 1 छोटी चम्मच, बारीक कटे हुए धनिया पत्ता डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसे ढककर हम और 5 से 7 मिनट पकाएंगे। 12 मिनट हो चुके हैं, तब हम इसे एक बार और मिक्स कर लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड कमेंट करना ना भूलें।